लचक मार रहा है शरीर, पूरा वजन नहीं टेका जा रहा है इस पे। राइट साइड से ये हल्का सा तिरछी होगी स्पाइन इस तरफ, क्योंकि एक तरफ चली हम लोड डाल डाल के ऐसे साल भर से ऐसे चल रही है ना, तो एक तरफ की मांसपेशियाँ सारी खींच गई है। बोल रही थी पहले तो बिल्कुल टेढ़ी हो गई थी एक साइड। ऐसे हो जाता है पेशेंट शुरू में ऐसे, ठीक है। ऐसे कई दिन चलती रही है, अब एक तरफ की मांस खिंच गया है इनका, ये है ना, ढीला ढीला छोड़ ढीला छोड़। बस खेड़ा चल चल के लेफ्ट वाला एक छोटा हो गया आपका। ना बिल्कुल दोनों कुछ प्रॉब्लम नहीं है ऐसा कुछ भी। पहले से कितना फर्क? पूरा पूरा फर्क आ गया। पूरा सर